I came to US to pursue my master's. And I'm working as a senior director in visa. So visa, the visa cards. और ऐसे बोला ये तेरी भाभी है, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था. वो एक स्पेशल फ्रीक्वेंसी पे आता था, तो दो बंदे छत पर चढ़ जाते थे और ऊपर से एंटीना को घुमाते थे, फिर आवाज आती थी, आया क्या कोड. आपको पता है कोई ये जीतने का इस गेम में कोई चीट कोड है या फिर there is a cheat code and you are smart to ask me that, but ye cheat code main aapko game mein dunga. Mess mein hamara pura raat chalta tha ki kisi ek ne bola ki bhai aaj to fried rice banenge, to pura mess phail jata tha ki bhai aaj to fried rice hi banenge. Ab to we were kind of the first born son of our college, right? sirf padhai chhod ke matlab chahte ho ki ye sare teenon log aake mere ko mare. हेलो आदाब सत श्री अकाल भाई, गुड इवनिंग है, क्या हाल है आप सबके. वी आर बैक विद द फ्राइडे एपिसोड, द फ्राइड लू स्पेशल. लेकिन आज का जो हमारा एपिसोड है ये सेलिब्रिटी स्पेशल से भी ज्यादा स्पेशल एपिसोड है. क्यों? क्योंकि हम एक और रीयूनियन लेके आए हैं. लास्ट टाइम जब हम रीयूनियन लेकर आए थे MITians का, आप सबने हमें इतने सारे कमेंट्स करके बोला कि रीयूनियंस और करो भैया, बहुत मजा आ रहा है देखने में. तो हम ले आए हैं एक और रीयूनियन एंड दीज पीपल आर फ्रॉम USA. अबे उल्लासनगर नहीं भाई, USA मतलब यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, समझ रहे हो. सो चलो इनसे थोड़ी गपशप करते हैं. सो सबसे पहले तो यार हम आपको ऑफ कोर्स जानना चाहते हैं, फिर हम बाकी की बातें तो करते रहेंगे आपके कॉलेज लाइफ के बारे में. सो अमित, व्हाट हैव यू बीन डूइंग इन लाइफ फ्रॉम MIT टू वेयर यू आर टुडे, प्लीज टेल अस अबाउट योर जर्नी. आई थिंक वी ग्रेजुएटेड इन 2003. उसके बाद आई वाज इन इंडिया फॉर अ ईयर. आई केम टू US टू परस्यू माय मास्टर्स. Since then, it's been 16, 17 years now. I've been working in US. I've lived all over US pretty much. East Coast, Mid-America, West Coast, Vermont, Portland, Chicago. West Coast, I haven't worked, but I've lived there. My cousins are there. So, but pretty much in IT throughout my life. That's pretty much in short about what I'm doing, what I've been doing. All right, so that's a globe-trotting ITian, IIT geek, tech, smart, handsome Amit. But asking from you, Arvind, where have you been? What have you been doing? Please tell us more about you. Yeah, so from MIT, I got other than friends and all the family that I made. My better half is also from same college, same batch, and. Then I started my career, like Ravi said initially, right? It was very difficult time those days. So, but somehow, with all the blessings, we got good job, started working in Bangalore. I worked in Delhi, Gurgaon, and then came to United States. I'm in Florida and working for IT company and have two beautiful kids. And, Florida is a good place. So, yeah, I feel blessed and I think we have been doing well. Fantastic. Definitely you're doing well. And I think you've already sold Florida to our, people watching us. So audience, if you are up for it, just go and hit it in Florida. Ravi ji, please tell us about yourself. So after completing my degree from MIT, I joined IIT Kharagpur for the post-graduation program. And then India for a few years. And in 2008, I left India. So I was in Singapore for 6.5 years. And then I came to US. In 2013, and since 2013, I am in San Francisco, California, and I am working as a senior director in visa. So visa, the visa cards, if you remember. So I'm working as a senior director, and I'm managing the technology strategy and all of that stuff. Ooh, that's fancy. All right, Dhawan saab, over to you. Yeah, I have been working after. Finishing my engineering from MIT, I joined the same course which Ravi had joined, from IIT Kharagpur, and after that I have been into IIT industry, worked in banking and primarily in banking and consulting, and have stayed in Mumbai for 5-6 years, and after that primarily in the Delhi NCR region, and for last four to five years I have been in US. I am primarily into the data science and analytics domain, working as a vice president for MNC called EXL, and enjoying the life with kids and family here. How cool is that?
So guys, चलो अब हम जल्दी से कॉलेज लाइफ की बात करते हैं, because that's where the fun is. So यार, I know आप चारों मतलब you are all in USA, so you must be meeting each other. लेकिन did you ever think कि आप Ludo King show पे ऐसे एक reunion का part बनने वाले? This is amazing. और वो भी एक साथ खेलना इतने सालों बाद मजा आ जाएगा. I used to think, but never thought कि reality भी बनेगी. Oh really? I want to know more about this. So did you know that Vikas is going to be making a game like this? Were you guys aware of this? I have पता था कुछ ना कुछ तो विकास बड़ा करेगा. रवि कैसे तूने कभी हमें नहीं बताया तुझे सब पता था? यार वो पता चल जाता है दोस्त. उसके लिए ना. हाँ थोड़ा सा वो सही है. अरविंद जी, यू आर सेइंग समथिंग, प्लीज गो अहेड. हाँ, तो मैं पहले मुझे ये बताओ, बोलने से पहले, एक सेकंड अरविंद जी, पहले मुझे बोलने से पहले बताओ, कॉलेज में भी आप लोगों को आपको नहीं बोलने देते थे या ये आज ही हो रहा है? नहीं नहीं, बात बिल्कुल आपने सही पकड़ी, ये लोग मुझे बोलने नहीं देते थे, बट यूजुअली व्हेन आई स्पीक देन फिर ये सुनते थे. सो हम सुनना चाहते हैं आप क्या बोलना चाह रहे थे, प्लीज गो अहेड. बिना बोले मैं अरविंद प्लेटफॉर्म छोड़ के नहीं जाएगा, चाहे 10 घंटे लग जाए, वो अपनी बात सुना के जाएगा. तो मैं ये बोलने वाला था कि जो विकास ने पहला गेम बनाया था कॉलेज टाइम पे, वो बोर्ड वाला गेम जिसमें बॉल ड्रॉप होती है एंड बाउंस होके जाती है ऊपर, राइट? तो तब से ही विकास से बात होती रहती थी और विकास वाज लाइक ऑलवेज फोकस्ड ऑन दैट साइड कि मल्टीमीडिया गेम में ही जाना है. तो हम लोग अक्सर जब भी बात करते थे तो विकास बोलता था कि कुछ यार ऐसा गेम जो कि लाइक नॉर्मल पर्सन के लिए ऐसा हो कि हाँ दिस इज व्हाट आई वाज looking for, right? On a platform, something like that. So, ये था कि हाँ कुछ तो ऐसा होगा, and then we have been kind of praying and looking forward to it. Fantastic, yeah. So, your prayers have come true because now we have the Ludo King game, which is also attached to the Ludo King show. Sachin, ये बातें तो होती रहेंगी. Please tell us more about yourself, Amit ji. पहले मुझे ये बताइए कि कुछ nickname हैं आप चारों के, कुछ ऐसा कुछ game मतलब college में कुछ nickname थे ऐसा कुछ? गलत सवाल नहीं पूछना चाहिए. Next question, please. देखो दर्शकों, बहुत सारी पोलें खुलने वाली हैं इन दोस्तों की, क्योंकि रियूनियन का मतलब ही ये होता है. सो पहली पोल तो हम खोल ही देते हैं. अमित, प्लीज गो अहेड. मेरा तो बहुत सिंपल नाम था, मनु. सबसे पढ़ने वाला और डिसिप्लिन्ड स्टूडेंट कॉलेज में, सर नीचे करके जाना और सर नीचे करके आना कोई मतलब नहीं. शरीफ बालक. और बदनामी करता रहता हूँ, वो बात है. अभी ऑफिस आवर्स बंक करके मैं यहाँ पे आ गया. ऐसा मैं करता नहीं हूँ, ये एक्सेप्शन सिर्फ विकास के लिए है, one and last time. अमित जी, I am not satisfied with your answer, यार. मुझे किसी और से पूछना है. So, अरविंद जी, आप बताइए, किसी का कोई निकनेम था? This is not simple, यार. I need some more मस्ती, I need some नमक चाहिए मुझे. मतलब चाहते हो कि ये सारे तीनों लोग आके मेरे को मारें? Yes, yes. ठीक है, लेट्स स्किप दिस. नाउ टेल मी समथिंग कि आप चारों मतलब रादर पांचों, आप और साथ में विकास जायसवाल साहब, किस बात पे सबसे ज्यादा लड़ते थे? आई एम श्योर देयर हैज टू बी समथिंग. वाज इट गर्ल्स? वाज इट फूड? वाज इट स्टडीज? व्हाट वाज इट? अरे मैं बताता हूँ. तो जो विकास जायसवाल का जो रूम था, शायद विकास जायसवाल ने सबसे पहले कंप्यूटर उसने खरीदा था, डेस्कटॉप. उसके बाद हम सब लोगों ने, फिर तो सबके पास ही आ गया, शायद विद इन 3 मंथ्स हम सब ने खरीद दिया. तो उसके रूम में हम लोग बैठ के नीड फॉर स्पीड और ये सारे गेम खेलते थे. तो तब कभी काफी लड़ाई थी, वैसे नहीं बट पर स्टिल थोड़ा कंपटीशन रहता था कि कौन क्या खेल रहा है, कौन कितनी स्पीड से जा रहा है, वो सब होता था. बाकी हम लोगों में लड़ाई कभी नहीं हुई, मतलब कॉलेज में हुई थी, हॉस्टल में बहुत हुई थी, लेकिन हम चारों पांचों में मुझे नहीं याद है कि कभी भी कोई लड़ाई हुई है. ओके, फेयर एनफ. कभी भी लड़ाई नहीं हुई, मानना बहुत मुश्किल है. अरविंद जी, मुझे नहीं लगता, मतलब ऐसी कोई बंदी नहीं थी जो आप सबको पसंद आ गई हो और ऐसे बोला ये तेरी भाभी है, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था. ये हम लोग साधु लोग थे. हम चारों साधु लोग थे. आई कैन टेल वन थिंग समवट अनरिलेटेड टू दिस. तो विकास की बात चल रही थी कि हाँ वो सबसे पहले वो डेस्कटॉप लेके आया था, वहां पे गेम्स वगैरह खेलते थे. इनफैक्ट उसने गेम्स भी बनाए थे, जैसे एगी बॉय बनाया था. तो he was the first person to get a job from our campus or from our batch. Usna the good thing matlab how he is like good in marketing as well or shop marketing himself well is ki usne kya kiya ki
पहले तो उसने गेम बनाया, सब फ्रेंड्स को दिखाया, टेस्टिंग करी बेसिकली, गॉट द फीडबैक फ्रॉम एवरीवन, और उसके बाद वंस ही हैड दैट फाइनल ईयर प्रोजेक्ट ऑफ दैट गेम, उसने वो गेम का सीडी बना के इंडिया की टॉप गेमिंग फर्म्स को सबको भेजा, एंड ही गॉट प्लेसमेंट फ्रॉम द कैंपस इटसेल्फ विदाउट इवन मीटिंग एनी कंपनी, जस्ट बेस्ड ऑन हिज सीडी. How cool is that? How cool is that? So, Vikas ji, अगर आप ये शो देख रहे हैं, so congratulations because this is really good, जिसकी वजह से आज हम सब लूडो किंग खेल सकते हैं, जो कि हमारे लॉकडाउन का सहारा रहा है. So thank you for that. But थोड़ी मसाले वाली बातें करो यार. तो अच्छा मुझे ये बताओ अमित जी, what do you miss about your college life? College life was altogether a different kind of fun, different level of fun. I miss a lot of things about our college life. हमारा you know, कॉलेज हमारा पहला बैच था आई बिलीव, तो जो प्रिविलेजेस हमें थे, जो फन हम लोग करते थे, इट वाज अमेजिंग. यू जस्ट से एनीथिंग वी हैव डन, बाइक पे जाना, मस्ती करना, और कुछ भी चटपटा खाना है तो फिर कहीं पे भी ड्राइव करके निकल जाना, हम 8-10 लड़के निकले बाइक पे, और चाहे कितना भी चिली वेदर हो, कैसा भी हो, निकल जाएंगे, और फिर हॉस्टल में वार्डन का इशू, कोई भी इशू, फिर सब आर्ग्यूमेंट, लड़ाई, डिस्कशन, डिबेट, सुबह शाम चलता था. एंड वी नेवर गॉट टायर्ड, सिर्फ वही करने के लिए हम लोग पैदा हुए थे उस टाइम, ऐसा लगता था, और सब कुछ बेकार है. सिर्फ पढ़ाई छोड़ के. पढ़ाई मैंने बोले, खाना पीना घूमना, और फिर हमारे हॉस्टल में कॉलेज में सब कुछ होता था. वो दे ऑल एल्यूडेड दैट क्वेश्चन, आप लोगों ने मिस कर दिया कि किसी लड़की को लड़ाई हुई तो बता सकते हैं, मोहित, रवि, अरविंद, बहुत सारी बातें होती थी. बट ठीक है, वो कॉलेज में खत्म कर दी. लड़ाइयां हुई थी, बट हम लोगों में नहीं हुई थी, लड़ाइयां हुई थी. और एक चीज मैं बताना चाहूंगा कि जैसे जो अमित ने बोला ना, दैट्स एब्सोल्युटली करेक्ट, बिकॉज वी आर काइंड ऑफ द फर्स्ट बॉर्न सन ऑफ आवर कॉलेज, राइट? तो हमें सजेस्ट थे, इनफैक्ट उस जमाने में आई थिंक वी वर देयर इन फ्रॉम 2000 to 2004, जब इंडिया में इलेक्ट्रिसिटी की इतनी दिक्कत थी, हमारे हॉस्टल में 24/7 इलेक्ट्रिसिटी रहती थी. और कैसे रहती थी? एक बहुत बड़ा जनरेटर था जो 24 घंटे चलता था. मतलब जब हम लोग क्लास में होते थे, हॉस्टल में कोई नहीं था, और पूरे हॉस्टल में अगर एक लड़का है तो तब भी हमारा वही जनरेटर चलता था. और वही हमारे जो पूरे जो राजाओं वाले जो हिस्से से मैथ्स में हमारा पूरा राज चलता था, कि किसी एक ने बोला कि भाई आज तो फ्राइड राइस बनेंगे, तो पूरा मैच हिल जाता था कि भाई आज तो फ्राइड राइस ही बनेंगे अब तो. तो बहुत अच्छा. वो एक लड़का जो हॉस्टल में रहता था, मैं ही होता था. तो इतना डीजल जो वेस्ट हुआ है, वो सब आपकी वजह से हुआ है हॉस्टल का. बिल्कुल बिल्कुल. फर्स्ट ईयर में मैंने जरूर क्लासेस अटेंड करी थी, मुझे लगा था हाँ पढ़ाई करनी चाहिए, जाना चाहिए कॉलेज. बट फर्स्ट सेमेस्टर या सेकेंड सेमेस्टर आई थिंक, उसके बाद बस समझ गया कोई फायदा नहीं है, कोई फायदा नहीं है. तो पढ़ाई पे जस्ट एक पॉइंट याद आया कि कई बार हम लोगों के साथ ऐसा हुआ कि ऐसा था कि यार इस सेमेस्टर में तो हम बहुत पढ़े थे, लेकिन नंबर उतने नहीं आए जितने पढ़ना के बाद होने चाहिए थे. और कई बार होता था कि यार मस्ती में किया और सिर्फ एक रात पहले पढ़ा और नंबर बहुत अच्छे आ गए. तो इसीलिए मैं मोहित की बात से सहमत हूँ कि यही लगता था कि यार पढ़ाई ठीक है, लेकिन फन One was like those 4 years were the best time of our life. Like जैसे सबने बोला कि we used to do everything and हमारा जो hostel था literally like खेतों के बीच में था और पहला batch था, right? तो सब कुछ construction भी चल रही है, सब कुछ हो रही है, तो खेतों के बीच में और रात में 8 बजे के बाद literally you can hear all kind of sounds की बाहर से कुछ भेड़िए बोल रहे हैं, कुछ बोल रहे हैं. और उसके बाद भी हमारा जो भूत होते थे भाई, हाँ वो भूतों की आवाज आती थी बाहर से. हाँ भूत भी, हनुमान चालीसा पढ़ते थे आप. अच्छा मैं एक बात बताता हूँ जो हमारे जो अरविंद गुप्ता जी हैं, ये बहुत ही छुपे रस्तम हैं. तो एक बार कॉलेज में इन्होंने क्या किया, हॉस्टल में जंगल में हमारा हॉस्टल था, तो इन्होंने अफवाह फैलाई कि यहाँ पे भूत, और भाई पूरा हॉस्टल खाली होने लगा. और बाद में डेली रात को आवाजें आती थी, अजीब अजीब सी आवाजें आती थी. और ये मतलब उस जमाने में हम लोगों की एज ही क्या थी, मतलब हम लोग की तो एज आज भी 25 ही है, खैर
मगर लेकिन तब हम लोग और भी छोटे थे और यंग थे मतलब एब्सोल्युटली तो मैं तो 18 सोच रहा था। बाद में पता चला कि भाई गुप्ता जी क्या करते हैं, इन्होंने अपने रूम में विंड चाइम्स लगा रखे हैं, डेली रात को 11 बजे उसको हिला के उसको उसकी आवाज निकालते थे और बॉयज हॉस्टल में यू कांट इमेजिन ऑल ऑफ दोस काइंड ऑफ थिंग्स। तुझे अभी भी याद है वो लगा भूत आ गया। ये हुआ ना सनसनी केस खुलासा, क्या बात है अरविंद जी, टू गुड रॉकिंग यू आर यार। अच्छा ये लग नहीं रहा था कि तुम्हें याद होगा ये। सो अंकित आई हैव वन क्विक क्वेश्चन, इज देयर एनी कोड आपको पता है कोई ये जीतने का इस गेम में कोई चीट कोड है या फिर देयर इज अ चीट कोड एंड यू आर स्मार्ट टू आस्क मी दैट, बट ये चीट कोड मैं आपको गेम में दूंगा तो आप तब तक प्रैक्टिस कीजिए, लेकिन चीट कोड मैं आपको जरूर दूंगा। ठीक है बस आप ये बताओ सिक्स कैसे लाते हैं, क्योंकि कई बार ये होता है कि बंदों की एक एक गोटियां अंदर चली जाती है, हमारी निकलती नहीं घर से। कोई बात नहीं अरविंद जी, ऐसा हम होने नहीं देंगे, जस्ट कीप प्रेपिंग एंड आई एम गोइंग टू सी यू ऑन द गेम विद अ चीट कोड एंड आई एम श्योर वी विल हैव अ लॉट ऑफ फन। ऑलराइट परफेक्ट ओके या ये मस्ती हमने किया फन किया है कॉलेज में और इसमें कोई डाउट नहीं है लड़कियों के पीछे आई थिंक मैक्सिमम लड़ाइयां हमारे कॉलेज में हुई है। हर लेवल की लड़ाई अब तक हुई है, इस लेवल की हुई है कोई इमेजिन नहीं कर सकता, और हमारे कॉलेज के जो हमारा बैच है उसके स्टूडेंट्स साथ सबसे ज्यादा सक्सेसफुल है आयरोनिकली, और आई डोंट नो व्हाट द रीजन इज, बट सबसे ब्राइट करियर जो है हमारे फर्स्ट बैच के स्टूडेंट्स का है और दे वर गुड इन प्रीटी मच एवरीथिंग। क्रिकेट भी हम बहुत अच्छे लेवल पे खेलते थे और पढ़ाई में भी, चलो पढ़ाई कम करते थे वो अलग बात है, बट उसमें भी वी आर ऑल डूइंग प्रीटी गुड। मैं एक इंस्टेंस बताता हूँ, बहुत ही फनी इंस्टेंस है। तो उस जमाने में हम लोगों ने अपने हमारे जो प्रॉक्टर थे उनसे बोला कि यार हमें टीवी दो होना चाहिए, तो टीवी लगवा दिया उन्होंने और उसमें मेन रूम में, और उसमें उस समय डिश एंटीना होता था ना बड़ा वाला, जो डिश होती है वो एक स्पेशल फ्रीक्वेंसी पे आता था, तो दो बंदे छत पर चढ़ जाते थे और ऊपर से एंटीना को घुमाते थे, फिर आवाज आती थी आया क्या अरे अभी नहीं आया क्या अभी नहीं आगे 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 और वहीं खड़ा रहियो but so, that's what reunions are all about, you know, reunions are about digging down memories, going down the memory lane and really connecting with the, you know, with the kid or the young, the youth that you were and you still are rather. But anyway, jaate jaate ek sawal main aap sabse puchna chahta hu, I'll ask you individually. Amit, do you play Ludo King? I've hardly played one or two times, I should be honest. So main ek do baar khela hai maine. तो अब आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए जिससे पहले कि आप हार ना जाएं, सो मेक श्योर यू प्रैक्टिस वेल सो दैट यू आर लाइक द चैंप ऑफ द लूडो किंग शो। या एक्चुअली मैंने कम खेलने का ये मतलब नहीं है दैट आई विल लूज, कम खेला है बट या देखते हैं कौन जीत। आई लाइक इट अरविंद जी, हैव यू बीन प्लेइंग लूडो किंग? जीतेगा तो मोदी। बोर्ड नहीं था, जमीन में बना के चौक से बना के फिर ढूंढते थे पत्थर अलग अलग साइज के कि हाँ ये तेरे ये मेरे, तब से मैं खेल रहा हूँ। तो जैसे ही जब लूडो किंग आया तो शुरुआत में ही मेरे विकास से बात हुई थी, तो मैंने कहा हाँ ये सही है, और just simple platform rakhna, simple interface rakhna, and then I'm so happy that yeah everybody liked it, so this is like really good thing. Aur main yahan pe apne bachcho ko bhi dikhata hu, to ludo saap seedhi like ek sath aate the na board mein ji, to bacche bhi bahut enjoy karte hain, hum log jab bhi jaate hain to phone mein rakh ke khelte hain, so yes it's a really good thing. Great, thank you Arvind ji. Yes sir, hamare Dhawan saab, aap khelte hain ludo king ki nahi? हाँ अभी हाल फिलहाल में तो अच्छे से खेला है, इनफैक्ट दो तीन दिन पहले व्हाट हैपेंड, वी सडनली वन ऑफ माय क्लोज फ्रेंड ही जस्ट आस्क्ड मी कि चल आजा, आई एम मेकिंग चिकन सूप, लेट्स हैव चिकन सूप अलोंग विद फैमिली। तो वहाँ आई वाज जस्ट टॉकिंग अबाउट कि वी आर गोइंग टू बी लाइव ऑन लूडो किंग वेरी सून, सो ही जस्ट स्टार्टेड आस्किंग कि क्या है क्या नहीं है, तो वी ऑल डाउनलोडेड द ऐप, लाइक I helped them download the app. उसके बाद हम उसकी wife, मेरी wife and both of us we played together.
एंड इट वॉज लाइक टू मच फन. लाइक पहले लग रहा था ये जीतेगा, फिर उसको काटा, फिर इसको हटाया. इट वॉज फन. Fantastic. Thank you so much for saying that. Ludo King is genuinely great fun. And over to you, sir. Ravi sir, have you been playing Ludo King? हाँ, हमने खेला है. मैं लूडो तो देखो खेला ही है. एंड वेरी रिसेंटली वी प्लेड विद विकास एंड वी ऑल फोर वर प्लेइंग. एंड आई थिंक लास्ट वीक ओनली वी वर प्लेइंग. एंड जस्ट टू अंडरस्टैंड ऑल द इंटीग्रिटी ऑफ द गेम. बट इट्स अ फैंटास्टिक यूजर इंटरफेस बिकॉज वी ऑल आर इन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी. वी ऑल आर पार्ट ऑफ द टेक्नोलॉजी ग्रुप. So we understand that how beautiful this game is built. So fantastic game. Fantastic, yaar. I'm very excited to have you guys on the Friday episode. So all the very best. Keep practicing and see you on the game. तो ये थे हमारे चार कंटेस्टेंट्स जो कि हैं MIT से. है इनकी ये रीयूनियन, तो इसलिए बहुत सारे मजे आने वाले हैं. आपको करना है ये कि आपको सिंपली बेल आइकन क्लिक करना है जो ये वीडियो के नीचे है, ताकि आप कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना करें. एंड प्लीज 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 मेक श्योर कि आप 7 बजे शार्प अपने फोन के सामने बैठ जाए लूडो किंग शो लगाकर, क्योंकि